है तो बैठ गए हम हमारी बाइक पे और निकलते हम राजस्थान के लिए। चलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और ये हम निकले भाई हमारी बिल्डिंग से। तो सुबह के बज चुके हैं 5:30 और अभी हम निकले हैं हमारे बिल्डिंग से। मौसम काफी ठंडा। लो जी, तो अब हम आ चुके हैं हमारे हाईवे, नेशनल एक्सप्रेस हाईवे, वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे। अभी हम देखेंगे हमारी, अभी चेक करेंगे हमारी लाइट किस तरह से हमको उजाल। आ हा, क्या बात है, क्या बात है, मजा आ गई। देखिए अंधेरे में उजाले का मजा, वाह वाह। गर्मी का तो मौसम मुंबई में आ चुका है, लेकिन सवेरे सवेरे निकलेंगे तो ठंडी तो लगती है मुंबई में। मुंबई का मजा लेंगे ठंडी में, लेकिन ज्यादा नहीं, बस थोड़ी देर। सामने हमारे दहीसर चेक लगा। इतना खाली दहीसर चेक लगा। ठंडी महसूस हो रही है, ठंडी लग रही है। अभी 5:45 बज रहे हैं। अभी हमने जस्ट काश्मीर क्रॉस किया है। ठंडी बहुत लग रही है। गर्मी का मौसम शुरू हो चुका है, लेकिन सवेरे सवेरे ठंडी बहुत लग रही है। देखते हैं कब तक लगती है हमको ठंडी। ये तो मुझे भी और आपको भी पता है कि ज्यादा देर तक ठंडी रहने वाली नहीं है। जैसे ही सूरज अपना रंग दिखाएगा सब फीके पड़ जाएंगे। तो हम आ चुके हैं घोड़बंदर रोड, फाउंटेन होटल नाका। जी ये देखिए, राइट में फाउंटेन होटल है। लाइट तो हमारी बहुत ही बढ़िया, मजा आ गई, क्या बात है। ऐसा चलाना बहुत मजा आएगा जब इस तरीके की लाइट इंसान को मिलेगी। तो अंधेरे में उजाला, अब अंधेरा कायम नहीं होगा। अगर आपको कभी भी लॉन्ग ड्राइव प्लान करना है तो आप इतना सोच के रखिए कि आपको मुंबई से सवेरे सवेरे जल्दी निकलना जरूरी है। अगर आप जितना जल्दी निकलेंगे उतना जल्दी आप आपकी डेस्टिनेशन पर पहुंच सकते हैं। हल्का हल्का उजाला हो चुका है तो उसका बाइक चलाने काफी मजा, मैं चलाते ही जा रहा हूँ, चलाते ही जा रहा हूँ, बहुत ही मजा आ रही है। पेट्रोल पंप आ गया है, पेट्रोल पंप। अभी हम हमारी बाइक में डालेंगे पेट्रोल। पेट्रोल की जो टाकी है उसको कर देंगे फुल। तो सस्ता है, कितना रुपया सस्ता है? तो भी कम डाल लो, कम डालो फिर 650 कर दो। हाँ उधर सस्ता है ना। चलो अच्छा बता दिए भाई। हाँ ला देता हूँ आपको पूरा 30 रुपया। तो पेट्रोल हो चुका है हमारा फुल। अब आ गई है बाइक में जान, क्योंकि बाइक का चाय नाश्ता खाना पीना सब कुछ हो गया, पर हमारा बाकी है। कहाँ करेंगे हम, भूख लग रही है, भूख का एहसास हो रहा है। सुबह के बज रहे हैं 7 बज चुके हैं और काफी उजाला हो गया है।
बहुत ही खूबसूरत सुबह। और लगभग हमने कवर किया है मुंबई से अब तक कुछ 80 किलोमीटर। गाइस, तो यह है नर्मदा रिवर। जो नर्मदा नदी के ऊपर ये ब्रिज बनाया गया है, नर्मदा का ब्रिज इतना बना हुआ है, बहुत ही खूबसूरत ब्रिज है। इसको देख के आपने मुंबई की सीन की याद आती है। ये सब वायर जुड़े हुए, तार जो है ये सब वायर है। आप नीचे देख सकते हैं, ये पूरे नीचे नर्मदा रिवर है। बहुत ही बढ़िया रिवर है, बहुत ही बड़ी। आप ये नीचे देख सकते हैं, ये पूरी नर्मदा नदी है, बहुत बड़ी नदी है नर्मदा। समथिंग 7वां या 8वां टोल समथिंग कुछ है ये। मुंबई से जब से हम निकले तो समथिंग कुछ 7वां या 8वां टोल शायद है ये। LNT का है ये। पहले LNT का टोल लगा, इसके पहले जितने भी टोल लगे सब IRB के टोल थे। ये फर्स्ट टोल है जो लगा है। वडोदरा भरूच टोल में टोल जो है वो वडोदरा भरूच टोल में वडोदरा भरूच का टोल है। तो हम पहुंच चुके हैं गोधरा। बस कुछ ही देर में अभी हम राजस्थान में पहुंचेंगे। लूनावाड़ा 19 किलोमीटर है, मोलासा 77 किलोमीटर एंड शामला जी 109 किलोमीटर। 1 घंटे में हम लगभग शामला जी पहुंच जाएंगे और 6 बजे तक कोशिश करेंगे उदयपुर पहुंचने की कोशिश करेंगे। उदयपुर 118। चलो बढ़िया है। जब से हमने शामला जी पार किया है, शामला जी के बाद पूरा जैसे घाट सेक्शन बना हुआ है और पूरे पहाड़ जो है वो पूरे गोल्डन कलर के, जहां पर भी हमारी नजर आ रही है पूरा गोल्डन गोल्डन हमें दिखाई दे रहा है। चेक पोस्ट है, रतनपुर का चेक पोस्ट। लगता है यहाँ से राजस्थान शुरू होने वाला है। होल्डिंग वगैरह तो दिख रहा नहीं है, लेकिन जहां तक अंदाजा है ये राजस्थान लग रहा है। बॉर्डर चेक पोस्ट रतनपुर के राधनपुर समथिंग कुछ है। वो बहुत ही डेंजर टाइप है, पूरा जिगजैग जिगजैग है। माय गॉड, आ हा हा, मजा आ गया। बाइक चलाने मजा आ गया ऐसे रोड पे।
पूरा घाट है, ये देखो आप, पूरा फिसल रहा है वहां से। देखिए लैंडस्लाइडिंग बोलते जिसे। यहाँ से भी पूरा कटिंग किया हुआ है पहाड़ को। शायद अगर आपको कैमरे में दिख रहा हो तो देखिए, ये पूरा भाग जो है पूरा कटिंग किया हुआ है। बाप रे, बहुत डेंजर है ये। कौन सा घाट है पता नहीं, शायद मेरे ख्याल से डूंगरपुर का घाट लग रहा है ये। जितनी बड़ी गाड़ी है उनकी तो हालत खराब हो गई है, पूरी चढ़ान है, पूरा घाट सेक्शन है। सब पहले गियर में ही चल रहे हैं, जितनी भी हैवी लोडेड गाड़ियां है सब पहले गियर में चल रही है। तो दोस्तों, हम उदयपुर में अपने होटल में आ चुके हैं, अपने कमरे में आ चुके हैं। हम रुके जॉस्टल। अभी तो काफ़ी रात हो गई है, तो रात को तो आपको देखने नहीं मिलेगा, लेकिन जितना हो सकता है उतना वीडियो मैं रात का आपको दिखा देता हूँ कल मॉर्निंग में, क्योंकि कल हम इधर ही है, एक्सप्लोर करेंगे उदयपुर को। 4 से 5 जगह हम कोशिश करेंगे कल ज़्यादा से ज़्यादा जाने की, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लोर कर सके उदयपुर को, और कोशिश करेंगे आपको ब्लॉग में सब दिखाने की। तो सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को, लाइक करिए, कमेंट करिए।